क्या आपकी सांस पहले जैसी नहीं रही? क्या बार बार खांसी, जुकाम, नज़ला, साइनस, एलर्जी, छींक आना या सांस फूलना आपकी जिंदगी को रोक रहा है? आज का बढ़ता हुआ प्रदूषण, धूल, धुआं और खराब लाइफस्टाइल धीरे धीरे आपके लंग्स को अंदर से कमजोर कर रहा है और आपको इसका एहसास भी नहीं होता। अगर समय रहते ध्यान नहीं दिया गया तो ये छोटी समस्या आगे चलकर बड़ी बीमारी बन सकती है। लेकिन अब घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि एस्ट्रो वेलनेस लेकर आया है वेदा लंग क्लीन, एक खास आयुर्वेदिक फॉर्मूला जिसमें शामिल है मुलहट्टी, गिलोय और कई शक्तिशाली जड़ी बूटियां जो आपके फेफड़ों को अंदर से साफ करने में मदद करती है। खांसी और बलगम से राहत, सांस फूलना कम, एलर्जी में फायदा, ब्रीथिंग कैपेसिटी बेहतर। बस रोज सुबह शाम आधा चम्मच लें और कुछ ही दिनों में फर्क महसूस करें। सोचिए, बिना रुके, बिना थके खुलकर सांस लेना कितना सुकून देता है। आज ही शुरू करें, क्योंकि सेहत इंतजार नहीं करती। अभी कॉल और व्हाट्सएप करें और अपने लंग्स को दें नई ताकत। एस्ट्रो वेलनेस का वेदा लंग क्लीन, हर सांस में ताकत, सांस फूलती है, खांसी नहीं रुकती। तो आज ही अपने लंग्स को साफ करें वेदा लंग्स क्लीन के साथ।